नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम प्रदेश का प्रश्न और मैं हूं आपके साथ अनंत भट्ट। मध्य प्रदेश में जहरीले सिरप के इस्तेमाल के कारण 23 बच्चे अपनी जान गंवा चुके हैं। इस मामले में पुलिस ने फैक्ट्री के मालिक रंगनाथन और छिंदवाड़ा के डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार किया है, लेकिन इन पर केस गैर इरादतन हत्या का दर्ज किया है। ऐसे में सवाल यह है कि जहरीली दवा बनाने वालों पर हत्या का मुकदमा क्यों नहीं चलना चाहिए? नकली दवा बनाने वालों को मौत की सजा क्यों नहीं मिलनी चाहिए? बीमार होने पर परिजन जिन बच्चों को डॉक्टर के पास लेकर गए थे, वो डॉक्टर ही बच्चों को मौत की दवा बांट रहा था। आज करेंगे इसी पर चर्चा। हमारे साथ खास मेहमानों का पूरा पैनल जुड़ेगा, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट आपको दिखा दें। बुखार और सर्दी से पीड़ित छोटे छोटे बच्चों के परिवार के लोग उन्हें कोल्ड्रिप सिरप इस उम्मीद में पिला रहे थे कि उनके बच्चे ठीक हो जाएंगे, लेकिन सामान्य सर्दी और बुखार के लिए प्रिस्क्राइब की गई कोल्ड्रिप सिरप उन बच्चों के जान की दुश्मन बन जाएगी, ये किसी ने नहीं सोचा था। छिंदवाड़ा में 20, बैतूल में 2 और पांढुर्ना में 1 बच्चे की मौत कोल्ड्रिप सिरप से हो चुकी है। जांच में सामने आया है कि कोल्ड्रिप सिरप में 48.6% डाईएथिलीन ग्लाइकॉल वही रासायनिक जहर जो पेंट और एंटी फ्रिज में इस्तेमाल होता है। इस मामले में पुलिस ने दवाई प्रिस्क्राइब करने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी और फैक्ट्री के मालिक के खिलाफ एफआईआर की थी। पुलिस ने बीएनएस की धारा 105 यानी गैर इरादतन हत्या, बीएनएस की धारा 276 यानी दवाओं में मिलावट करना, औषधि एवं प्रसाधन अधिनियम 1940 की धारा 27A यानी नकली या मिलावटी सौंदर्य प्रसाधन बनाने के तहत मामला दर्ज किया है। ऐसे में सवाल उठता है कि नकली दवाई बनाने वालों पर हत्या का मुकदमा क्यों नहीं चलना चाहिए? जिस दवाई के इस्तेमाल से एमपी में 23 बच्चों की मौत हो गई, उन पर गैर इरादतन हत्या का केस बनाया गया, जबकि सिरप में 48.6% डाईएथिलीन ग्लाइकॉल यानी जहर पाया गया है। आपको वो तस्वीर तो याद होगी जिस दिन कोर्ट ने आरोपी डॉक्टर प्रवीण सोनी को जेल भेजा था। उस दिन कोर्ट से निकलते वक्त आरोपी डॉक्टर हंसता हुआ नजर आया था, कोर्ट के बाहर खड़े लोगों से हाथ मिलाता हुआ नजर आया था। सवाल उठता है कि क्या डॉक्टर प्रवीण सोनी को बच्चों की हत्या का जरा सा भी दुख नहीं है? इधर मोहन यादव ने नागपुर एम्स पहुंचकर वहां भर्ती बच्चों का हालचाल जाना और बच्चों के परिजनों से मुलाकात की। सीएम ने पीड़ित परिवारों को हर संभव मदद का भरोसा दिया है। साथ ही कहा है कि एमपी सरकार किसी दोषी को छोड़ने वाली नहीं है। जहां दवाई बनी हमारी पुलिस ने आज वहां जाके दबोचा भी, लेकिन तमिलनाडु सरकार के द्वारा जिस प्रकार से पूरी सहयोग करना चाहिए उसमें वो सहयोग नहीं कर रहे हैं। वहां के ड्रग कंट्रोलर जो एक्सेस वहां उनका अमानक प्रकार की दवाई प्राप्त हुई, उस दवाई पे उसकी प्रॉपर तरीके से जांच होकर उसकी रिपोर्ट आ जाए। दोषियों पर सख्त कार्रवाई तो होगी, लेकिन सवाल वही है, क्या दवा के नाम पर जहर बनाकर बाजार में बेचने वालों पर हत्या का मुकदमा दर्ज नहीं होना चाहिए? नकली दवा बनाकर लोगों की जान से खिलवाड़ करने वालों को क्यों मौत की सजा नहीं मिलनी चाहिए? ब्यूरो रिपोर्ट, एनडीटीवी। तो इस पूरे मामले के अगर हम पन्ने पलटने शुरू करें तो साफ दिखाई देता है, चाहे मध्य प्रदेश हो या तमिलनाडु वो राज्य जहां पर दवा बनी, जहां पर ये मौत की फैक्ट्री चल रही थी, जो जहर बनाने का काम कर रही थी, वहां से दवा बनी और मध्य प्रदेश तक पहुंची और मध्य प्रदेश में बच्चों को दी गई और यहां पर भी कोई चेक नहीं हुआ, वहां पर भी कोई चेक नहीं हुआ। 23 बच्चे अपनी जान गंवा चुके हैं, परिवारों में मातम पस रहा है, एक्शन हो रहा है, लेकिन क्या वो काफी है? जो धाराएं लगाई गई हैं, क्या वो काफी हैं? तमाम पहलुओं पर चर्चा होगी। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं। सबसे पहले मेहमानों से परिचय हम आपका करवा दें। पंकज चतुर्वेदी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, बीजेपी के प्रवक्ता हैं। धर्मेंद्र शर्मा, प्रवक्ता कांग्रेस, हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आदित्य जैन, सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, हमारे साथ जुड़ रहे हैं। डॉक्टर अर्चना धवन बजाज हमारे साथ जुड़ रही हैं, जो कि सदस्य हैं आईएमए की। सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज क्योंकि मसला कानून से भी जुड़ा हुआ है, तो चर्चा की शुरुआत आदित्य जैन जी से ही करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, कानूनी बारीकियों को अच्छे से समझते हैं और समझाएंगे भी हमारे दर्शकों को। एक सवाल, जो इस केस में एफआईआर दर्ज की गई है उसमें बीएनएस की धारा 105 लगाई गई है, यानी गैर इरादतन हत्या का मामला बनाया गया है। क्या इस केस में इतना वजन नहीं है कि इसको हत्या का मामला बनाया जाए? क्या आपको नहीं लगता कि इसको उस तरीके से ट्रीट किया जाए?
जी अनंत जी, बहुत बहुत नमस्कार। मेरा कहना यह है कि जो आपने बात बोली कि इतने गंभीर मामले में जो प्रथम सूचना रिपोर्ट दायर हुई है वो गैर इरादतन हत्या की दर्ज करी गई है, जो कि धारा 105 है भारतीय न्याय संहिता का, जिसमें 5 से 10 साल की सजा का प्रावधान है अगर इंटेंशनली हत्या की जाती है, और अगर खाली नॉलेज है कि डेथ हो सकती है, हत्या हो सकती है उसके कारण, तो मैक्सिमम 10 साल की सजा का प्रावधान है। अब इस मुद्दे पे गौरतलब करना बहुत जरूरी है कि जहां दवाइयां मैन्युफैक्चर हुई जी तमिलनाडु में, उसके बाद जिन डॉक्टरों ने दवाइयां प्रिस्क्राइब करी उनके खिलाफ प्रथम सूचना रिपोर्ट हत्या की दर्ज क्यों नहीं करी गई? जी और जो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन है वो इस बात का विरोध कर रही है और बोल रही है कि मामला ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट की जी धारा 17B, जो कि स्पूरियस ड्रग्स को डिफाइन करता है, इसको उसके लिए पनिशमेंट प्रिस्क्राइब करता है, जी उसके अंडर फॉल होता है। अब जिम्मेदारी किसकी है? अगर हम और भी कानूनों का अवलोकन करें, ये लॉज हो गए, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट जिसमें प्रोडक्ट लायबिलिटी को धारा 234 में डिफाइन किया गया है, जी उसके अलावा सेल ऑफ एक्ट, तो मामला मेरे हिसाब से, मेरी जो लिमिटेड मतलब नॉलेज आपकी नॉलेज ये कहती है कि हत्या का मामला बन सकता है, पर्याप्त आधार है इसके अंदर। फैक्ट्री की सिचुएशन, उसको लेकर जो रिपोर्ट आई थी उसमें बताया गया था, और जो तस्वीरें सामने आई थी उसको देखकर लगता ही नहीं कि दवा की फैक्ट्री है, ऐसा लग रहा था कि डाई बनाने की फैक्ट्री है। वहां पर तमाम जो मानक हैं उनको धराशायी किया गया, उनकी धज्जियां खुलेआम उड़ रही थी, कोई देखने सुनने वाला नहीं था। यह अहम पहलू है। आपने धारा 105 का जिक्र किया सर, मैं यहां पर धारा 101 का जिक्र करना चाहूंगा, और उसका जो सेक्शन डी है उसमें लिखा है नॉलेज ऑफ एमिनेंटली डेंजरस एक्ट। क्या दवा मालिक, दवा कंपनी को यह पता नहीं था कि डाइथिलीन ग्लाइकोल का मिक्सचर इस दवा में मिलाया जा रहा है, और वो भी जो मानक है उससे कहीं ज्यादा, जिसका 0.1% भी जानलेवा हो सकता है, वहां पर 48% से ज्यादा सॉल्वेंट के तौर पर इसको मिलाया गया। क्या यह आधार नहीं बनेगा कि इसमें हत्या का केस चले? बिल्कुल बिल्कुल आपने सही बात बोली, मैं आपसे पूर्णतया सहमत हूं। 101D जो परिभाषित किया गया भारतीय न्याय संहिता में मर्डर के लिए, उसमें क्लियर कट इंटेंशन है। इस केस में अगर देखा जाए तो डाई की फैक्ट्री में दवाइयां मैन्युफैक्चर हो रही हैं, तो क्लियर कट इंटेंशन आपका ये है कि आप स्पूरियस ड्रग्स सप्लाई करके जो उसको कंज्यूम करें उनकी मृत्यु हो उस ड्रग्स के द्वारा। तो अगर ये क्लियरली इनका इंटेंशन है तो सीधा साफ केस है हत्या का, मर्डर की श्रेणी में आना चाहिए। और जिन्होंने हत्या की, कोई ये बात जज कर पाएगा सर? कोई ये बात मान पाएगा कि एक दवा कंपनी में इतनी खतरनाक तरीके से दवाएं बन रही हैं, उसके मालिक को उसकी खबर नहीं, उसके कर्ता धर्ताओं को उसकी खबर नहीं, वहां पर कोई स्टैंडर्ड फॉलो नहीं किया जा रहा, कोई एसओपी फॉलो नहीं किया जा रहा? जितने भी जी जो उनके खिलाफ सिर्फ भारतीय न्याय संहिता में नहीं, जितने भी कानून है, ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट, भारतीय न्याय संहिता, सेल ऑफ गुड्स एक्ट, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, सबके सारे कानूनों में उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि इस अब तक 23 बच्चों की मृत्यु हो चुकी है। अगर यही केस अगर किसी बड़े आदमी के बच्चे होते तो सीधा हत्या का दर्ज होता। चलिए मैं आता हूं सर, आपके पास आता हूं, आपसे और भी बातें हम करेंगे, लेकिन मैं यहां पर पंकज चतुर्वेदी जी का रुख करना चाहता हूं। सरकार बीजेपी की है सर, गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज हुआ है और वकील साहब कह रहे हैं कि पर्याप्त आधार है, जो चीजें प्राइमा फेसी सामने आई हैं वो पर्याप्त आधार देती हैं कि इस मामले में, इस केस में हत्या का मुकदमा चलना चाहिए। आपकी क्या राय है? अनंत जी, मैंने कानून पढ़ा है 95-96 में। ये बात अलग है कि मैंने लीगल प्रैक्टिस नहीं करी जी, और मैं एक विषय जो इस एक कानून के बारे में जानता हूं कि यदि मान लीजिए आज BNS 105 में केस रजिस्टर्ड और BNS 101D में उसको कन्वर्ट करना है, तो जब आप जांच करेंगे और जांच के दौरान चालान की प्रक्रिया में संभव है जी। और चालान की प्रक्रिया और FIR के बीच की स्थिति में जब पूरी प्रक्रिया, जांच की प्रक्रिया होती है जी, उस जांच की प्रक्रिया में फैक्ट्स के फाइंडिंग के आधार पर ये धाराएं बदली जा सकती हैं जब चालान पेश होगा। और ऑब्वियसली जब धाराएं बढ़ जाएंगी, 105 BNS से 101D में कन्वर्ट हो जाएगी, तो ऑटोमेटिकली वो हत्या का विषय आ जाएगा। जी पंकज जी, मेरा यहाँ पर आपसे एक सवाल है, कि जो पहली रिपोर्ट आप दाखिल करते हैं, पहली जो FIR दर्ज हुई, आप कह रहे हैं उसमें चेंज हो सकता है, जाहिर सी बात है, कानूनी प्रावधान है, लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि शुरुआत में जो धाराएं आप लगा रहे हैं उसमें आपका इंटेंट भी दर्शाता है वो
कि आप किस इंटेंट के साथ इस केस को ले रहे हैं, कितनी गंभीरता से आप इस केस को ले रहे हैं? मैं उत्तर देता हूँ अनंत जी। देखिए, सरकार इस विषय में गंभीर है और इसीलिए सर, वो तमिलनाडु की गंभीरता कागजों में सरकार भी के दिखे ना, वो गंभीरता एफआईआर में भी मेरे- दिखे। सरकार उत्तर ले लेंगे आप तो सारे उत्तर मिल जाएंगे, है ना। और जी। जितनी फिक्र आपको है उतनी चिंता सरकार को भी। और आपको धन्यवाद देता हूं कि आपका चैनल इस पर चर्चा कर रहा है। मैं ये आग्रह कर रहा हूं अनंत जी कि सरकार की कोशिश ये है सबसे पहले कि जो डैमेज है इस सबके कारण वो कम से कम हो, जो विक्टिम्स है उनको ट्रीटमेंट और सपोर्ट मिले, और पैरेलली जो लीगल प्रोसेस उस पर काम हो। और जी। जो चैलेंजिंग पार्ट ये है कि इस सब का जो पूरा केंद्र है वो तमिलनाडु है, जहां कांग्रेस पार्टी के खास दोस्त डीएमके की सरकार है। और उस सरकार के स्तर पर अनंत जी में जिम्मेदारी के साथ लोगों के धेले का सहयोग नहीं है, ना वहां कोई लोकल एफआईआर है। किसने ये पॉइजनस ड्रग इस क्वांटिटी में इनको अवेलेबल कराया जिससे ये सारी सारी स्थिति बनी, किसकी अनुमति है, किसका प्रोटेक्शन है, ये सब चीजें अभी जांच के दायरे में है। जी। लेकिन मध्य प्रदेश की पुलिस ने कार्रवाई करी। दूसरा, जब भी ऐसे घटनाक्रम सामने आते हैं तो जब आप इंस्टेंट रिपोर्ट करते हो, क्योंकि 4 अक्टूबर को तो रात को प्रकरण पंजीबद्ध किया गया, तक विषय इतना भयावह नहीं था। और जैसे जैसे मामला बढ़ा तो मैं आपको बहुत आश्वस्त करता हूँ मतलब जिम्मेदारी आप के ये साथ आरोप कि जो लगा रहे हैं कि सहयोग ना मिलने के कारण जांच प्रभावित हो रही है, अगर सहयोग मिले तो नहीं, जांच और अगर त्वरित गति से होगी। मैं वही कह रहा हूँ कि देखिए, जो जो स्पॉट है जहां मैन्युफैक्चरिंग है उसकी परमिशन, अप्रूवल, सप्लाई, सारे के सारे प्रोसेस तमिलनाडु राज्य के हैं। और जी। वहां की सरकार ने अनंत जी ये सारी कार्रवाई मध्य प्रदेश के स्तर पर है। क्या तमिलनाडु की डीएमके की, कांग्रेस की साथी सरकार का धर्म नहीं बनता? पर फिर भी आपको आश्वस्त करता हूँ, आपको फिर धन्यवाद देता हूँ कि आपने बड़ा विषय उठाया कि ये गैर इरादतन हत्या नहीं, ये इरादतन हत्या है। और इसमें भी कानून की बारीक रेखा है अनंत जी। हमारे चलिए, जैन मैं साहब यहां एग्री पर करेंगे। धर्मेंद्र बस शर्मा जी का रुख जी, करना चाहूंगा। धर्मेंद्र जी, पहली तो मैं आपकी प्रतिक्रिया इस पे चाहूंगा कि हत्या का मुकदमा चलना चाहिए या नहीं चलना चाहिए, गैर इरादतन हत्या का जो एफआईआर में दर्ज की गई है धारा, क्या ये काफी है? पहली प्रतिक्रिया इसी पर दीजिएगा, दाएं बाएं मत घूमिएगा सर। अनंत जी, मध्य प्रदेश के 23 परिवारों ने अपने नवजात बच्चों को खो दिया, जो बच्चे जन्म लेकर संसार में अभी कुछ देख भी नहीं पाए थे। और बीजेपी के 22 साल के कुशासन की सरकार के भ्रष्टाचार के कारण उन बच्चों की मौत हो गई। क्या जिम्मेदारों पर हत्या का मुकदमा दर्ज नहीं होना चाहिए? मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर क्या कर रहे थे? क्यों इन्होंने जांच नहीं कराई इस दवा के बारे में कि अमानक दवा है, जहरीली दवा है? स्वास्थ्य मंत्री क्या कर रहे थे? प्रदेश में बीजेपी की सरकार, केंद्र में बीजेपी की सरकार, केंद्र के स्वास्थ्य मंत्री क्या कर रहे थे? पूरा का पूरा इनका इकोसिस्टम, जब बच्चों की मौत हो गई, दुखद घटना हो गई, परिजनों ने अपने बच्चे खो दिए, तब जगा है। अरे आज दिवाली का त्योहार का तैयारी पूरा देश कर रहा है और उन परिवारों में जाकर आप देखिए मातम पसरा हुआ है। जी। क्यों नहीं स्वास्थ्य मंत्री से लेकर ड्रग कंट्रोलर सब पर हत्या का मुकदमा दर्ज हो? क्या नैतिकता नहीं बनती? स्वास्थ्य मंत्री को इस्तीफा दे देना चाहिए, मुख्यमंत्री को इस्तीफा दे देना चाहिए। 23 बच्चों की मौत हो गई। धर्मेंद्र जी, आपने अपनी बात कही, बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में आपने कहा कि हत्या का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। ये मांग आप भी कर रहे हैं और ये सवाल हम भी उठा रहे हैं। लेकिन धर्मेंद्र जी, मेरा अगला सवाल है, कार्यक्रम की शुरुआत में मैंने कहा था, इस पूरे मामले के अंदर 2 स्पॉट हैं, 2 राज्य हैं, 2 राज्य इन्वॉल्व हैं इसके अंदर। एक तमिलनाडु, जहां पर यह दवा बनी, जहां पर मानकों का पालन नहीं हो रहा था, वहां पर भी किसी ने चेकिंग नहीं की इस पूरी दवा की। यह किसकी जिम्मेदारी है? अगर ये दवा वहां पर मानकों के तहत बनती, चाहे मध्य प्रदेश में बिकती, चाहे किसी भी प्रदेश में बिकती, वहां पर बच्चों की मौत नहीं होती, तो उन मानकों के तहत दवा बने, ये किसकी जिम्मेदारी है? आप ये कह रहे हैं कि दवा यहां पर आई, यहां पर जो कमी हुई उसके लिए सरकार को घेरिए, लेकिन तमिलनाडु में जो कमी हुई उसके लिए भी तो सवाल उठाइए। बिल्कुल, तमिलनाडु की सरकार के स्वास्थ्य मंत्री के खिलाफ भी एफआईआर होना चाहिए, और तमिलनाडु के ही नहीं, इस देश के स्वास्थ्य मंत्री के खिलाफ भी एफआईआर होना चाहिए। इस देश के स्वास्थ्य मंत्रालय क्या कर रहा था? और पूरा का पूरा स्वास्थ्य मंत्रालय के अरे सर, एक प्रदेश के अंदर दवा बन रही है, सरकार की नाक के नीचे ड्रग कंट्रोलर विभाग जो है उसे कुछ नहीं पता। एक तारीख को चिट्ठी लिख के जाती है, फिर उसके बाद जांच रिपोर्ट आती है कि दवा मानकों के हिसाब से नहीं बन रही थी। अनंत जी, मैं तो बीजेपी की सरकार से आग्रह करता हूं, आप मध्य प्रदेश में तमिलनाडु के ड्रग कंट्रोलर पर, तमिलनाडु के स्वास्थ्य मंत्री पर, मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री पर, मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर पर, सब पर हत्या का मुकदमा दर्ज करिए। और भारतीय जनता पार्टी के सर्वोच्च नेता मोदी जी, जो वोट मांगने के लिए मध्य प्रदेश में छोटे से चुनाव में आते हैं, इतने भयावह घटना हो गई, 23 परिजनों ने अपने बच्चे खो दिए। ना तो अमित शाह जी का ट्वीट, ना मोदी जी का ट्वीट, ना सिंधिया जी का ट्वीट, ना कैलाश विजयवर्गीय जी का,
ना शिवराज सिंह चौहान जी का, भारतीय जनता पार्टी के इतने सारे वरिष्ठ नेताओं का एक शोक संवेदना भरा संदेश तक नहीं आया। क्या इनकी अंतरात्मा है इतनी संवेदनहीन हो गई है, इनको शर्म नहीं आई? धर्मेंद्र जी एक सवाल अब आपसे, एक सवाल अब आपसे, और वही सवाल मेरा पंकज जी से भी होगा। सवाल यह कि कांग्रेस तमिलनाडु में उसका अपना आधार है, कांग्रेस वहां पर यह मांग करेगी? बिल्कुल, मैं मांग कर रहा हूं, जिम्मेदारी से मांग कर रहा हूं। पंकज जी में आपने सवाल उठाया कांग्रेस पर, सर बस छोटी सी है, प्रतिक्रिया तो चाहिए थी मुझे, बीजेपी की छोटी सी सरकार प्रतिक्रिया मुझे सबसे चाहिए थी। पहले मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर और मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री, तमिलनाडु के ड्रग कंट्रोलर स्वास्थ्य मंत्री पे एफआईआर दर्ज करे। जी पंकज जी, बीजेपी की यूनिट तमिलनाडु में है, बीजेपी एक्टिव है वहां पर, एक बढ़िया आधार है उसका वहां पर, आप क्या वहां पर सड़कों पर उतरेंगे? अरे केंद्र में सरकार है इनकी, अनंत जी निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी तमिलनाडु के स्तर पर भी कार्रवाई करेगी, पर हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि जो यहाँ राजनीति कर रहे हैं मध्य प्रदेश में, वो राहुल गांधी जी जो स्टालिन की सरकार के समर्थन में डीएमके उनके घमंडिया गठबंधन का हिस्सा है, उनका स्टेटमेंट आया क्या? और ये कल्चर कांग्रेस में चलता है कि इन जी उन जी का। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और सरकार के प्रथम सेवक माननीय मुख्यमंत्री मोहन यादव जी मैदान में, प्रदेश अध्यक्ष जी मैदान में, ये दोनों मिलकर पूरी भारतीय जनता पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं। एक सवाल और सर, जो हमारा मूल विषय आज, अब जरा पॉलिटिक्स की बात हो गई सर, अब जरा मूल विषय पर आ जाइए। जो मेरा मूल विषय है, क्या भारतीय जनता पार्टी एक सियासी पार्टी के तौर पर, सरकार अलग चीज है, पार्टी अलग चीज है, क्या सियासी पार्टी के तौर पर आप अपनी ही सरकार से मांग करेंगे, आप अपने ही पुलिस डिपार्टमेंट से मांग करेंगे कि एफआईआर के स्तर पर ही धाराओं में परिवर्तन हो? मैंने अनंत जी आपसे कहा कि मध्य प्रदेश की सरकार, माननीय मुख्यमंत्री जी और प्रदेश अध्यक्ष जी संगठन, अब ये दोनों प्रतिबद्ध और संकल्पबद्ध हैं कि इस मामले में ऐसी कार्रवाई करेंगे कि कोई और दोबारा इस बारे में सोचेगा भी तो भयभीत होगा। और निश्चित तौर पर पूरी की पूरी प्रक्रिया में जब जांच, सत्य, तथ्य, सारे प्रमाण आएंगे, तमिलनाडु सहयोग करे ना करे, हमारी पुलिस और कानून सक्षम है कि हम इस सारे मामले में पूरा प्रयास करेंगे कि यह विषय गैर इरादतन हत्या से हटकर इरादतन हत्या के मामले में जाए। मैं सिर्फ यही आग्रह कर रहा था। और ये इसलिए भी जरूरी है कि जिन परिवारों ने अपने बच्चे खोए हैं सर, वो गरीब हैं, वो वोट देते हैं आपको, वो सरकार चुनती है कि उनके भविष्य की, उनकी परिवार की सुरक्षा करेगी सरकार, तो सरकार को उनकी पैरवी के लिए मजबूती से खड़ा होना चाहिए यहाँ पर। बिल्कुल खड़े होंगे, बिल्कुल 100% आनंद जी, ये मैं आपके चैनल पे बोल रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी की सरकार और संगठन हर एक पीड़ित के साथ है और कानूनी चलिए मुझे अर्चना जी के पास जाना है सर, सबको इन्वॉल्व करना है चर्चा में। डॉक्टर अर्चना धवन बजाज हमारे साथ इस समय मौजूद हैं। डॉक्टर अर्चना, इस पूरे मामले में एक डॉक्टर साहब हैं प्रवीण सोनी, उनको लेकर भी सवाल उठ रहे हैं, उनको लेकर भी तमाम तरह की बातें हो रही हैं, लेकिन आईएमए उनके साथ मजबूती से खड़ा है। अभी आपने वकील साहब को सुना, बच वो भी नहीं सकते अपनी जिम्मेदारी से। सबसे पहले तो जिन परिवारों ने अपने बच्चे खोए उनके लिए पूरी संवेदना है और उनका दुख किसी भी तरह की हमारी आर्ग्यूमेंट और काउंटर आर्ग्यूमेंट से कम नहीं हो सकता। डॉक्टर दवाई डिस्पेंस करता है, ना वो बनाता है, और ना ही उसके पास ये एबिलिटी या इंफ्रास्ट्रक्चर है कि वो उस दवाई के कंटेंट्स को जांचे, और ना ही वो उसके मेडिकल एम्बिट में आता है कि वो उसमें क्या ऐड हुआ है, कितनी क्वांटिटी में ऐड हुआ है, वो उसको जांचे। मेरा मानना ये है कि कोई डॉक्टर गुड फेथ में एक कंपनी के अच्छे इंटेंट को देखते हुए वो दवाई फॉर व्हाटएवर रीजन उसको पास्ट में लगा हो कि इसका रिजल्ट अच्छा है, इसके कंटेंट्स अच्छे हैं, इसकी ये कॉस्ट इफेक्टिव है, ये सोच के अपने मरीज को दवाई देता है विद एन इंटेंट कि ये मरीज को ठीक करेगी जी। इस पूरी घटनाक्रम में डॉक्टर ने किस तरह से इन हत्याओं को मिटिगेट किया वो मैं समझना चाहूंगी, मेरा एक सवाल जी। मेरा दूसरा सवाल, बहुत अफसोस की बात है जहां पे 23 जिंदगियां चली गई, छोटे बच्चे, एज समबडी राइटली पॉइंटेड आउट, जिन्होंने अभी तक अपने जीवन में कुछ देखा ही नहीं, उनकी लाइफ चली गई, और हम ये काउंटर खेल रहे हैं कि ये इसकी गलती है, ये उसकी गलती है। बहुत क्लैरिटी से गलती मैन्युफैक्चरर की है मल्टीपल लेवल्स पे जी। जीरो इंटेग्रिटी, जीरो एथिक्स जी, जीरो अकाउंटेबिलिटी, ये 3 चीजों को आप कैसे नकार सकते हैं? और आपका मानना एक है सवाल डॉक्टर साहिबा, एक सवाल ये उठ रहा है डॉक्टर प्रवीण सोनी को लेकर
कि उन्होंने जुडिशियसली प्रिस्क्रिप्शन प्रिस्क्राइब नहीं किया, जबकि ऐसी जो कॉम्बिनेशन वाली दवाएं होती हैं उनको डॉक्टर देख समझकर, सोच समझकर प्रिस्क्राइब करते हैं जब मामला बच्चों का आता है, और खासकर तब जब बच्चे केवल 5 साल से कम हो, छोटे छोटे बच्चे हो। जी, अग्रीड कंप्लीटली। ये जो फिक्स्ड ड्रग मैन्युफैक्चर्ड ड्रग्स हैं, ये 2 साल के बच्चों से नीचे की उम्र में नहीं दी जाती। जी, रेगुलेशन बिल्कुल क्लियर है। ये इस तरह की ड्रग जिसमें फिक्स्ड कंटेंट्स डले हुए हैं, आप 2 साल से ऊपर के बच्चे को दे सकते हैं। देने की क्वांटिटी बच्चे के वेट पे डिपेंड करती है और डॉक्टर की डिस्क्रिशन पे डिपेंड करती है। अगर उनसे कोई डिस्क्रिशनरी एरर डोज में हुआ है, दैट आई वुड अज्यूम कि ठीक है, इसमें डॉक्टर की लायबिलिटी है। एक पहलू और है मैम इसका, एक पहलू और है, मैं आपके सामने वो भी रख देता हूं। उनकी पत्नी की फार्मा थी, उसे अब सील कर दिया गया, किसी और के नाम पर रजिस्टर्ड थी। यह भी कहा जा रहा है कि मैक्सिमम कफ सिरप जो बच्चे उस इलाके में थे उसी दवाई दुकान से गए, और यह भी कहा जा रहा है कि बड़ा स्टॉक वहां पर उसी दुकान के अंदर से मिला। तो क्या ये नहीं चीजों को कनेक्ट करता है कि आपने एक दवा प्रिस्क्राइब की, आपके बगल में दुकान है, उस दुकान पर दवाई अवेलेबल है, मिल रही है? मैं ये मानती हूँ कि शायद उनका कोई इंटरेस्ट अपने पार्टनर की प्रमोशन, दवा की प्रमोशन में रहा होगा जी, पर क्या वो किसी भी तरह से डॉक्टर का ये लायबिलिटी बनाती है कि वो दवाई की बोतल को खोले, उसके कंटेंट्स जांचे? आपने जो सवाल उठाया मैम, आपने जो सवाल उठाया इस पर्टिकुलर केस के अंदर, क्योंकि 23 बच्चों की जान चली गई है, छोटी बात नहीं है ये। 23 मासूम बच्चे इस दुनिया में नहीं है। मैं आदित्य जैन जी का यहां पर रुख करना चाहूंगा। आदित्य जी, जो मैडम ने पॉइंट रखा, उन्होंने कहा कि एक डॉक्टर कोई दवा के अंदर तो घुसा नहीं है, उसके पास जांच परख की कोई तकनीक नहीं है कि वो जांच सके दवाई में क्या है क्या नहीं है। वो तो दवाई के आधार पर, जिस तरीके से इसको यूज करना है उसके आधार पर अपना प्रिस्क्रिप्शन तैयार कर रहा है। तो क्या ऐसे मामले में क्या डॉक्टर को यहां पर किसी किस्म की छूट मिल सकती है, किसी किस्म की उसके ऊपर उसको थोड़ी लीनियंसी बरती जा सकती है, या मामला डॉक्टर के लिए भी उतना ही गंभीर है? जी, जो मैम ने बोला, धवन साहब ने बोला कि डॉक्टर की कोई भी जिम्मेदारी नहीं है। देखिए, मैं इससे सहमत नहीं हूं। धारा 106 अगर आप देखें भारतीय न्याय संहिता का, तो कॉजिंग डेथ बाय नेग्लिजेंस, उसमें तो कम से कम मामला आता ही है। और ये जांच का विषय है कि डॉक्टर ने इतनी फिक्स कॉम्बिनेशन ड्रग छोटे बच्चों को क्यों प्रिस्क्राइब किया। अगर डॉक्टर और मैन्युफैक्चरर के बीच का नेक्सस है, जो हमने देखा है कई केसों में होता है, कई केसेस सुप्रीम कोर्ट में भी आया, एमडी फार्मास्यूटिकल्स का, अशोक कुमार शर्मा का, जय इस बात की गहनता से जांच हुई है कि जो नेक्सस है डॉक्टर्स और मैन्युफैक्चरर्स के बीच, उसका पर्दाफाश होना बहुत जरूरी है। कई केसेस में हमने देखा है डॉक्टर्स अपने बगल की फार्मेसी से वही दवाई प्रिस्क्राइब करते हैं जो अवेलेबल है। ये ऐसा क्यों होता है? और जब इतने छोटे बच्चों का मामला है तो डॉक्टर हैज टू बी वेरी केयरफुल इन प्रिस्क्राइबिंग एनी ड्रग। अगर जांच का विषय है, मैं ये नहीं कह रहा डॉक्टर की कोई गलती नहीं है तो तब भी उनको सजा होनी चाहिए, ये जांच का विषय है। अगर डॉक्टर ठीक है, अगर डॉक्टर की कोई गलती नहीं है तो जांच में सामने आ जाएगा। मतलब ये जांच का विषय है, लेकिन सीधे सीधे ये कह देना कि डॉक्टर की गलती नहीं है, ये भी ठीक नहीं है। आदित्य जी बिल्कुल सही कह रहे हैं कि गलती है या नहीं है जांच का विषय है, लेकिन सीधे सीधे ये कह देना, क्लीन चिट दे देना कि डॉक्टर की गलती नहीं है, ये भी सही नहीं है। ये जांच एजेंसी ही जांच में तय कर सकती है और कोर्ट तय करेगी। मैं सर, क्योंकि अब आखिरी कुछ चंद मिनट रह गए हैं, तो मैं एक प्रतिक्रिया लेना चाहूंगा दोनों पार्टी के नेताओं से। पंकज जी, इस मामले ने मध्य प्रदेश पर दाग तो लगा दिया है, उन परिवारों को जख्म तो दे दिया है। जब जब उन बच्चों का जन्मदिन आएगा, जब जब भी कोई तीज त्योहार आएगा, उनके घर में मातम होगा, इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता। अब दाग तो लग गया है, लेकिन क्या सरकार अपनी जनता से और क्या हमारे कार्यक्रम के माध्यम से आप मध्य प्रदेश की जनता से वादा करते हैं कि इस मामले में ऐसी नजीर स्थापित की जाएगी कि मध्य प्रदेश की मिसाल दी जाएगी कि जुर्म तो हुआ, लेकिन उसके जो गुनहगार थे उन्हें ऐसी सजा दिलाई सरकार ने, पुलिस ने ऐसी सजा दिलाई कि वो 10 बार सोचेंगे, कुछ लोग अगर ऐसा सोचते हैं तो। मैं अनंत जी, मैंने आपके कार्यक्रम में पहले भी कहा और हमको विषय समझना होगा कि एमपी इज ए विक्टिम स्टेट इन दिस केस। इस केस में विक्टिम है हम, कल्प्रेट तो तमिलनाडु स्टेट, पर उसके बाद भी कह रहे हैं
कि तमिलनाडु सरकार के जो कांग्रेस के मित्र हैं, सहयोगी, उनके सहयोग न करने के सर बाद मैंने भी कहा जनता हम को ऐसी भरोसा कार्रवाई देके करेंगे जाइए यहाँ से कि वो कि डरेंगे, नजीर पेश डर करेगा के मध्य डर के प्रदेश। करने अब वाले। कौन विक्टिम है, क्या बिल्कुल। विक्टिम है, तेरी सरकार मेरी सरकार, ये जनता सुनने के मूड में नहीं है। अनंत जी इन्वेस्टिगेशन आप कार्रवाई कर रहे हैं, करेंगे, ये नजीर पेश करने वाला वादा कीजिए। 100% करेंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। मैंने पहले ही कहा कि ऐसी कार्रवाई करेंगे कि मध्य प्रदेश की धरा पर कोई नकली दवाई वाला डॉक्टर, मैन्युफैक्चरर कांपेगा ऐसा करने के पहले। इसमें कोई संदेह नहीं है आनंद जी। जी धर्मेंद्र जी, आपसे लास्ट प्रतिक्रिया, ऐसी कार्रवाई होनी चाहिए कि नजीर बन जाए, मध्य प्रदेश एक नजीर स्थापित कर दे पूरे देश में कि अगर कोई किसी की जान से खिलवाड़ करेगा, वो भी दवाओं के माध्यम से, तो बख्शा नहीं जाएगा किसी भी सूरत में। ऐसी नजीर पेश होनी चाहिए। बिल्कुल अनंत जी, मैं तो आग्रह करता हूं बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से। कुछ दिनों पहले हमने इंदौर में नवजात शिशुओं को मरते हुए देखा, चूहों ने उनको कुतर दिया। स्वास्थ्य व्यवस्था इस कदर बदहाल है कि अब इलाज लेने के लिए जिस दवा से बच्चों को स्वस्थ होना था, वही दवा जहर बन गई। उसी दवा के कारण नवजात बच्चों की जान चली गई। 23 परिवारों ने अपने बच्चों को खो दिया। मध्य प्रदेश के शीर्ष नेतृत्व जो ऊपर बैठा हुआ है और मध्य प्रदेश में जो मुख्यमंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्री हैं, इन सब लोगों को नैतिकता के आधार पर कम से कम। अरे सर मैं कह रहा हूं कि कार्रवाई पर बात कीजिए, आप लगातार सियासत में घुसेड़ रहे हैं। प्लीज प्लीज नजीर बननी चाहिए, एक आवाज आए तमाम सियासी दलों से कि नजीर बननी चाहिए। ऐसी कार्रवाई करें कि मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर पर हत्या का मुकदमा दर्ज हो, क्योंकि सबसे ज्यादा अगर कोई दोषी है तो ड्रग कंट्रोलर है, स्वास्थ्य मंत्री है, जिन्हें ये जांच करनी थी कि ये दवा जहरीली है, जिसके कारण आज हमारे 23 बच्चे इस दुनिया में नहीं है। अगर हमारे किसी का बच्चा अगर चला जाता तो क्या हम यहां बैठकर आरोपित करते किसी को? जिम्मेदारों से सवाल करना पड़ेगा और जिम्मेदार लोगों को मध्य प्रदेश की जनता माफ नहीं करेगी। बहुत बहुत शुक्रिया धर्मेंद्र जी। समय समाप्ति, समय की कमी है, समय की सीमा से हमारे हाथ बंधे हुए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका पंकज जी, आदित्य जी और डॉक्टर रचना, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए, अपने विचार प्रकट करने के लिए। सियासत अपनी जगह है और इंसाफ अपनी जगह है। इंसाफ में कोई इफ बट नहीं होना चाहिए। और एक बार फिर से हम डिमांड करेंगे कि ऐसी कार्रवाई हो कि मध्य प्रदेश नजीर स्थापित करे, ऐसा एक्शन हो कि लोग सोचें, जो अपने मुनाफे के लिए दूसरों की जान से खेलते हैं वो सोचे 10 बार कि नहीं ये नहीं करना है, वरना बहुत बुरा हो जाएगा। कार्यक्रम में आज इतना ही, एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, आप बने रहिए हमारे साथ।